नमस्कार दोस्तों, एलएम स्टडी एंड जॉब पर मैं MP आपका स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए राजस्थान हाईकोर्ट से संबंधित जो राजस्थान हाईकोर्ट LDC भर्ती थी उससे संबंधित जो अपडेट है उसको लेकर आए हैं। राजस्थान हाईकोर्ट भर्ती जो कलर का एग्ज़ाम पीछे हुआ था और इसका रिजल्ट अभी इन्होंने जारी कर दिया है। तब इसकी जो टाइपिंग टेस्ट होती है जो एग्ज़ाम के बाद में कलर पोस्ट के लिए, तो उस टाइपिंग टेस्ट की इन्होंने डेट की तारीख जारी कर दिया है, यानी किस तारीख को आपकी टाइपिंग होगी, तो उसके बारे में इन्होंने नोटिस जारी कर दिया। तो नोटिस नंबर है 282 और कब 282 नंबर नोटिस जारी किया था उन्होंने जो भर्ती के लिए। ये नोटिस कब जारी किया इन्होंने 27/5/2022 को इन्होंने जारी किया है। तो बात कर लेते हैं इसकी कब होगी, वो टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो टाइपिंग है आपका 5/7 यानी 5 जुलाई 2022 से 7 जुलाई 2022 को होगा, यानी 5, 6 और 7 3 दिन आपके जो टाइपिंग टेस्ट है वो चलेगा। और ये कहाँ पर होगा टाइपिंग टेस्ट, ये केवल जयपुर में होगा। तो इन्होंने बताया 8 जयपुर, यानी केवल सभी का जयपुर में ही होगा। जो टाइपिंग टेस्ट होती है वह केवल कहाँ होगी, जयपुर में होगी। फाइनल शेड्यूल एट द एडमिट कार्ड ऑफ द कैंडिडेट प्रोविजनल क्वालिफाइड टू कंप्यूटर टेस्ट शैल बी अपलोड सून, द कैंडिडेट एडवाइज टू कीप विजिट ऑफिशियल वेबसाइट। यानी इन्होंने क्या किया है कि जल्द ही जो इसके एडमिट कार्ड है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिए जाएंगे, और जो कैंडिडेट है वो लगातार ये ऑफिशियल साइट है वो चेक कर सकते हैं, वहाँ पर उनको जो एडमिट कार्ड है वो मिल जाएंगे। तो इसी तरह के जो राजस्थान से जुड़ी भर्तियों के अपडेट और पाने के लिए हमारे चैनल LM स्टडी एंड जॉब टेलीग्राम चैनल एंड यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर करें। और भी जो राजस्थान की भर्तियाँ हैं उससे तैयारी करने के लिए राजस्थान का GK में भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला संस्कृति, उन सब के जो अध्ययन करने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को और यूट्यूब चैनल को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करें, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। और जो भी क्लास का नोट्स या PDF होती है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है। तो इसीलिए अपडेट ये आज की समाप्त हुई। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। जय हिंद, जय भारत।